نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله مع المؤمنين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب انفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر کرتے ہیں خطاب آخر اٹھتے ہیں حجاب آخر احوال محبت میں کچھ فرق نہیں ایسا احوال محبت میں جو آپ لوگ باہر تھے جو ہم اندر تھے جو شہید ہو گئے جو زخمی ہیں جو اسپتالوں میں ہیں جو جیلوں میں ہیں احوال محبت میں کچھ فرق نہیں ایسا سوز و تب تاب اول سوز و تب تاب آخر ایک ہی حالت ہے یار با خدا ایک ہی حالت ہے اور اے مرد کلندر ذرا تھوڑی سی گردن اٹھا کر دیکھ تو صحیح اے مرد کلندر ذرا تھوڑی سی گردن کو اٹھا کے دیکھ تو صحیح تو نے ہمیں سنایا سمجھایا کہ اقبال نے کہا دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر تیرے رند آئے بیٹھے ہیں تیرے چاہنے والے آئے بیٹھے ہیں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر کے اور آ کر انہوں نے کیا کیا ہے کہ زمانہ بھی نیا پیدا کر دیا ہے صبح بھی نہیں ہو رہی ہے شام بھی نہیں ہو رہی ہے کس حوالے سے صبح ہو رہی ہے کہ صبح کلدم ہو رہے ہیں شام کو غیر کلدم ہو رہے ہیں صبح کو زخم کھا رہے ہیں شام کو شہادتیں دے رہے ہیں یہ ہے نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر یہ ہے نیا زمانہ جس کو اقبال نے کہا تھا اور پھر ہمارے قائد نے ہمیں بتایا تھا کہ وہ نیا زمانہ نئے صبح و شام کیا ہے تیرے چاہنے والوں نے پیدا کر دی ہیں دیکھ تو صحیح ذرا اٹھا کر ایک مرتبہ دیکھ کہ تیرے ماننے والوں نے زمانہ نیا پیدا کیا ہے کہ نہیں کیا اور فقط میرے بات آج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں خراج عقیدت پیش کرنے آئے ہوں دو جگہ اور دونوں ایسی جگہ ہیں کہ جس سے زیادہ کسی کوئی حقدار نہیں ہے کہ انہیں خراج عقیدت پیش کیا جائے ایک تو ہمارا قائد ہے جس نے ہمیں وہ رستہ بتایا اور پھر چل کر دکھایا کہ تم نے چلنا بھی ایسے ہے اٹھنا بھی ایسے ہے بیٹھنا بھی ایسے ہے بات بھی ایسے کرنی ہے جب ظالم آ جائے تو اس کی آنکھ میں آنکھ کیسے ڈالنی ہے اور جو اپنے آ جائیں تو ان کے سامنے کیسے بات کرنی ہے اس نے بتایا کہ میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے شمشیر و سنا اول
शमशीर सुना अव्वल ताऊस और रुबाब आखिर। ये ताऊस और रुबाब है ना, तराने पड़े जा रहे हैं, तकरीरें हो रही हैं, बातें हो रही हैं। हमारे कायद ने बताया पहले मैदान लाना पैसी, पहले मैदान सजाना पैसी, फिर ताऊस और रुबाब तो तुम्हारे पीछे पीछे लगे फिरेंगे, सारा कुछ लगा फिरेगा। शमशीर सुना अव्वल ताऊस और रुबाब आखिर। और वो दो जिनको मैं खराज तहसीन पेश करने के लिए आया हूँ, वो दो जगह, एक तो हमारा कायद है जिन्होंने हमें ये रास्ता बताया, और दूसरी वो हमारी माएँ और बहनें जिन्होंने अपने बच्चों को चलती हुई गोलियों में खुद तैयार करके भेजा है, जिन्होंने उन हालात में जब भाई भाई का साथ छोड़ जाता है, जब औलाद माँ बाप को छोड़ जाती है, जब इतने मुश्किल हालात में कोई रिश्ता कायम नहीं रहता, उन हालात में भी अपने शोहरों को, बच्चों को, बेटों को, भाइयों को तैयार करके भेजा है कि जाओ आज हुजूर के दीन को तुम्हारे खून की जरूरत पड़ गई है, और तुम्हारे खून की जरूरत पड़ी है तो याद रखना कि जहां पानी की जरूरत होगी वहां खून बहा के आना। कोई ये ना कहे कि इस्लाम की माएं बांझ हो चुकी हैं, कोई कुफर ये ना समझे कि माओं ने सलाउद्दीन अयूबी पैदा करने छोड़ दिए हैं, कोई ये ना कहे कि मोहम्मद बिन कासिम पैदा करने छोड़ दिए हैं, कोई ये ना कहे कि तारिक बिन ज़ियाद के गुलाम आने खत्म हो गए हैं। जाकर यह पैगाम दे दो पूरे आलम कुफर को कि उम्मत मुस्लिमा की माएं बांझ नहीं हुई, उन्होंने आज भी वो शेर अपनी कछारों में पाल रखे हैं कि जो हर सितम के सामने खड़े होकर कहते हैं कि मर जाएंगे जालिम की हिमायत ना करेंगे, मर जाएंगे जालिम की हिमायत ना करेंगे, अहरार कभी तर्क रिवायत ना करेंगे। वो रिवायत क्या थी कि जब हजरत आमिर बिन फुहैरा को तीर लगा तो गजवा उहद में तीर मारने वाले ने देखा तीर खाने वाला कह रहा है फुज़्तु बिरब्बिल काबते, खुदा दी कसम मैं बाजी जीत गया, खुदा की कसम मैं बाजी जीत गया। उसने कहा मरने वाला भी बाजी जीतता है, उन्होंने कहा ऐसे समझ नहीं आनी, आओ कलमा पढ़ो। जो हमें कहते हैं कि जनाब ये क्या हुआ, मैंने कहा हम जिंदा हैं तब भी बाजी जीत गए, हमारे शहीद भी बाजी जीत गए, हमारे जख्मी भी बाजी जीत गए, हमारी माए बाजी जीत गई। हमारी बहनें बाजी जीत गईं, हमारी माएँ बाजी जीत गईं। वो बाजी क्या थी समझने वाले समझते हैं कि दहाइयाँ मेहनतें हुईं, तहजीब व तमद्दुन बदला गया, सब कुछ बदला गया, ज़माने के अंदाज बदले गए, अतवार बदले गए, हर चीज़ ज़माने ने बदली, लेकिन ये फाकाकश जो मौत से डरता नहीं ज़रा, बड़ी कोशिश की है तुमने रूह मोहम्मद इनके बदनों से निकालने के लिए, लेकिन इनकी माओ ने इनकी बड़ी जबरदस्त तरबियत की है, इनकी बहनों ने इनको बड़ी जबरदस्त लोरियां दी हैं, इनकी घरवालियों ने इन्हें बड़ा हलाल खिलाया है। तुमने उन्हें कितना तंग किया कि वो टमाटर को भी तरसती हैं, वो घी को भी देखने एहतियात से इस्तेमाल करती हैं, हर चीज एहतियात से इस्तेमाल करती हैं, लेकिन जब हुजूर का नाम आया तो उन्होंने अपना खून भी एहतियात से नहीं रखा, अपनी जान भी एहतियात से नहीं रखी। कीमती चीजों को तो शलफ के आखिरी कोने में रखा जाता है, उन्हें पता था सबसे कीमती मेरे आका और मौला की इज्जत और नामूस है, इससे ज्यादा कोई कीमती नहीं। अब सारी कीमतें उन्होंने रोड पर लाकर रख दी। और मैंने सुना है, मैंने उन माओ को मिलना भी है जिन्होंने कहा था कि जिंदा वापस ना आना, हुजूर के दीन पर पैरा देकर आना। मैं आज उन्हें सिर्फ खराज तहसीन पेश करने के लिए आया हूं, उन बहनों को, उन माओ को जिनके दिल हमारे लिए धड़कते हैं, जिनकी दुआएं, जिनकी
आहे सहरगाही हमारे लिए है। खुदा की कसम शहीद भी आपकी वजह से हैं, क्योंकि आपने तैयार करके भेजा है। हमारी आबो ताब भी आपकी वजह से है, क्योंकि आपको पता है कि हमने अपने आका मौला से वफा करनी है। मैं आज उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए, और उन माँ सबसे पहले तो वो माँ खराज तहसीन के हकदार है जिसने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी को जन्म। मैं हैरान हूं जिसमें जालिमों ने इस कौम से साफ पानी छीन लिया, लेकिन उनकी माओ ने पूरी दुनिया को यह जवाब दिया है तुम साफ पानी छीन सकते हो लेकिन हमें साफ खून देने से हुजूर के नाम पे रोक नहीं सकते। तुम हमारे निवाले छीन सकते हो, तुम हमारे चूल्हे ठंडे कर सकते हो, जो तुमसे बन पड़े वो कर लो, लेकिन हम अपने आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कोई भी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। बाखुदा ये सब उन्हीं का है, जो कुछ लगा पड़ा है ये उन्हीं का है। और वो माओ के बच्चों में सारे ही जो जेलों में पहुंचे शाह साहब इतनी पीराना साली में, वो इस्तकामत कोहे ग्राम, वो लोग आप सुनते रहे नगमे गुनगुनाते रहे कि है मश्के सुखन जारी और चक्की की मशक्कत भी, एक तुरफा तमाशा है हसरत की तबीयत भी। लेकिन जो बार ट्राले पे बैठे थे ना, मैंने सोचा कि ये वजीराबाद जाके रुक क्यों गया है, मुझे पता लगा क्यादत मुफ्ती वजीर साहब के पास है, वजीर आबाद हो गया। वजीर आबाद हो गया है, वजीर साहब आप आबाद हो गए। और अल्लामा इकबाल पढ़ा तो बहुत बारी था, मुझे नहीं मालूम था कि ये सरवर शाह साहब के लिए लिख कर गया है। शाहजी किधर है? शाहजी आपके लिए लिख कर गया है कि तमन्नाए सरवरी किसे नहीं है लेकिन, तमन्नाए सरवरी किसे नहीं है लेकिन, खुदी की जो मौत हो वो सरवरी क्या है। शाहजी आपके लिए लिख कर गया है कि तमन्नाए सरवरी किसे नहीं है लेकिन, खुदी की जो मौत हो वो सरवरी क्या है। शाह साहब ने कहा कि अगर हुजूर की इज्जत और नामूस पे पैरा हो तो ना हो तो वो सरवर क्या है। हमारे बाबा जी ने बड़ा ही खालिस सौदा बेचा है, और बाबा जी फरमाते थे यार इश्क वास्ते ना सिर्फ एक शादी लोड़े, पंजाबी में, उर्दू में जी दोबारा, मैंने कहा जी इश्क के लिए सिर्फ एक चीज की जरूरत है। मैंने कहा जी बाबा जी वो क्या है? कहते ढूंढ। बाखुदा मुझे नहीं मिली, मैं ढूंढता रहा कि इश्क के लिए क्या चीज की जरूरत है। फरमाया एक दिल जिंदा की जरूरत है, जिंदा दिल होना चाहिए, जिंदा दिल होना चाहिए, उसको आपकी किरदार भी समझ आएगी, आपकी गुफ्तार भी समझ आएगी, मुर्दा दिलों में वो बात समा सकती नहीं। ये बड़ी पाक है, पाक आप गिनों में डाली जाती है, गंदे प्यालों में नहीं डाली जाती। ये जी हाँ जी, शिकार मुर्दा सजावार शाहबाज नहीं, और मकाम शौक तेरे कुदसियों के बस का नहीं, मकाम शौक तेरे कुदसियों का बस का नहीं, ये काम उन्हीं का है जिनके हौसले हैं जयाद, ये काम उन्हीं का है जिनके हौसले हैं जयाद। माल देने के बाद, जान देने के बाद, औलाद देने के बाद वो आकर फिर बैठे हैं कि हाफिज साहब हमें ये बताएं 23 में करना क्या है। मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि आपने एतमाद किया, कोई कमी तो नहीं हुई। आपने एतमाद किया, कोई कमी नहीं हुई, ऊपर से लेकर नीचे तक, आखिरी कारकुन तक। उम्मत की बात कर रहा हूं, आपसे नहीं बात कर रहा कि आपने इतमाद, पूरी उम्मत ने इतमाद किया ना आप पर कि ये नामूस रिसालत पर पहरा देंगे, ये खत्म नबूवत पर पहरा देंगे, सब पर, ऊपर से लेकर नीचे आखिरी शख्स तक किसी ने कोई बदयानती नहीं की, एतमाद पे पूरा उतरे। अब हमारा आप पर एक एतमाद है कि डब्बे खाली नहीं होने चाहिए।
अगर दुनिया कहती है ना कि जनाब ये जो आशिक है ना, ये जो बात करते हैं करके दिखाते हैं, तो मैं आपसे फिर ये कहता हूं कि कागजों का वजन इतना बढ़ाना है कि इनके हाथ उठा ना सकें, इनके कंधे भी ना उठा सकें। क्या कम पड़े क्या ज्यादा हो मैं नहीं जानता, मैं कहता हूं कागजों का वजन इतना बढ़ाना है, इतना बढ़ाना है कि कोई बाजू उठा ना सके, कोई बाजू बढ़कर चुरा ना सके, कोई उठा भी ना सके, कोई चुरा भी ना सके। बस इतना ही कहे कि ये तुम हो, तुम हो, तुम हो, तुम हो। बस मेरा आपसे तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह के लिए आलम इस्लाम की जितनी भी शख्सियात ने, वो सियासी हों या मजहबी, मुफ्ती सरमाया दीन व मिल्लत हजरत मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से लेकर नीचे तक, जिसने भी जो सही की, हमारा सबका उनको लिए खराज अकीदत है। सब के लिए जो भी थे, जिन्होंने भी इखलास से जो कुछ किया, अल्लाह ताला उन्हें दीन व दुनिया से कि नेमतों से मालामाल करे। हमने आगे चलना है, रास्ता नहीं बदलना है, मंजिल तो दूर की बात, रास्ता भी नहीं बदलना। क्योंकि हमारे बाबा जी कह कर गए हैं कि मुस्तनद रस्ते वही माने गए, मुस्तनद रस्ते वही माने गए जिनसे होकर तेरे दीवाने गए, जिनसे होकर लौट आए जितने भी फरजाने गए, ताब मंजिल सिर्फ दीवाने गए। और आह को नस्बत है कुछ उस शाख से, आह को नस्बत है कुछ उस शाख से, आह निकली और पहचाने गए। एक बदर के लिए बुलाया गया था ना, आह को नस्बत है कुछ उस शाख से, मुस्तनद रस्ते वही माने गए जिनसे होकर तेरे दीवाने गए, लौट आए जितने भी फरजाने गए, ताब मंजिल सिर्फ दीवाने गए। आह को नस्बत है कुछ उस शाख से, आह निकली और पहचाने गए, आह निकली और पहचाने गए। एक सदा यही आई थी कि बिलाल सदा दो, बदर का मार्का तैयार है। और एक रहमतुल आलमीन से सदा आई कि आओ नामूसे रिसालत के लिए, खत्म नबूवत के लिए, दीनो मिल्लत के लिए कुर्बानी की जरूरत है। तो आह निकली और शाख पहचाने गए, पहचाने गए कि कौन कौन शाख है। और कयामत तक पहचाने जाएंगे, कयामत तक पहचाने जाएंगे। इकबाल कहता है मैखाने यूरोप के दस्तूर निराले हैं, लाते हैं सुरूर अव्वल देते हैं शराब आखिर। और मैं उनको, उन कमजोरों को कहना चाहता हूँ, वो ताकतवर तो है ही नहीं, उन कमजोरों को कहना चाहता हूँ जिसकी फिक्र कमजोर हो, जिसका नजरिया कमजोर हो, उसके हाथ में एटम बम भी हो तो वो क्या है, उसके हाथ में कायनात की सारी ताकतें भी हों, दौलतें भी हों तो वो क्या है, जिसका नजरिया ही कमजोर हो, जिसकी फिक्र ही बोसीदा हो तो वो क्या है, वो कुछ भी नहीं है। लेकिन जिसके दोनों हाथ खाली भी हों, उसके सीने में फिक्र हो, वो कहता है ताज वाला सुखी नहीं होता। मैं ताज वाले से बात कर रहा हूं, आप समझते हैं ना ताज वाला। वो कहता है ताज वाला सुखी नहीं होता, जनाबे आली ताज वाला सुखी नहीं होता, बेतलब ताजदार होता है। ये याद रखना
तुम्हारा बेतलबों से राह पड़ा है। और जनाबे ताज वाला, जनाबे ताजे वाला, जनाबे ताजे वाला आपका बेतलबों से फटा पड़ा है, बल्कि सामना हुआ है। ताज वाला सुखी नहीं होता, बेतलब ताजदार होता है, वो ताजदार है। आप क्या समझते हैं कि जिनकी आपने सांसें ले ली, जाने ले ली, उनसे आपने कुछ छीन लिया है, वो बैठे हैं पहली सफ में। आपका क्या गया है जी? कुछ गया है? हमें तो सब कुछ मिला है, हमें सब कुछ मिला है, उन्हीं के सदके मिला है, उन्हीं को दिया है, कुछ नहीं गया हमारा। हमें भी ले जाओगे तो हम भी तैयार हैं, कमी तो कोई नहीं है। एक ही बात है, बस ये है कि कोई अव्वल है कोई आखिर है। सोजो तबियत तबो ताब अव्वल है ना, और सोजो तबियत आब आखिर है। वही ख्वाहिश अव्वल हो गई है, वही ख्वाहिश आखिर तक है। और जनाबे ताजे वाला क्या दबदबा नादिर, क्या दबदबा नादिर, क्या शौकत तैमूरी। जनाबे वाला मैं आपसे अर्ज करता हूं कि क्या दबदबा नादिर, क्या शौकत तैमूरी। हो जाते हैं सब दफ्तर घर के मैं नाब आखिर। और आप ये कहते थे कि पता नहीं क्या कर लेंगे, सिर्फ इतनी सी बात है कि हम उधर गए रात थी, इधर आए सुबह है, फिर चले जाएंगे उधर, फिर आएंगे सुबह होगी, क्या होगा। इकबाल कहते हैं, इकबाल फरमाते हैं कि खलवत की घड़ी गुजरी, जलवत की घड़ी आई। खलवत की घड़ी गुजरी, जलवत की घड़ी आई, छुटने को है बिजली से आगोश सहाब आखिर। सारी बातें हैं, बड़ा एक समंदर है और मौजे मार रहा है, किस चीज की, पानी की नहीं, उन शहीदों के खून की मौजे लग रही हैं। लेकिन अलामा फरमाते हैं, था जब्त बहुत मुश्किल इस सैले मानी का, कह डाले कलंदर ने असरार किताब आखिर। वाखिर दावाना।